आपण सुनुछंती 90.4 SOA Radio. Hello friends, this is RJ Akriti and आपण माने सुनुछंती 90.4 SOA Radio. आपण समस्तଙ୍କୁ शुभेच्छा सह स्वागत करूछि हमर वैलेंटाइन डे स्पेशल वीक प्रोग्राम को. सांग माने समस्तଙ୍କର किछि ना किछि गोटे भल पाइबा थाए. ठीक सेमती ही किछि भल पाइबा को नै आजिर अतिथि आम सहित जोड़ी होइछन्ती. आमर अतिथि होइछन्ती मिस्टर विश्वजीत सामल, जी कि डेवलपमेंट ऑफिसर एट LIC इंडिया पारादीप रे कार्यरत. तांकर भल पाइबा होछि प्रकृति. तेबे प्रकृति को किए बा भल न पाए, काहेकि ना प्रकृति आमर माँ. तेबे माँ को तो समस्ते भल पाती, तांकर मध्य प्रकृति प्रति सेतिकी ही भल पाइबा. तेबे प्रकृतिर आउ एक अंग जहाको आमे हेन्ताळ बण बोली कहिथाउ, ताहा ही आनी देछि तांको प्रकृति प्रति अधिक भल पाइबा. तेबे चलंतु आजिर अतिथि को स्वागत करिबा एवं तांकर ही भल पाइबा विषय तांको पाखरु किछि सुनि नेबा. नमस्कार सर, आजिर ए कार्यक्रम रे आपनको बहुत बहुत स्वागत. नमस्कार. आज आम ये एकाठी होती वैलेंटाइन डे स्पेशल को लेकिन जोटा कि आपणकर सबुठ बेसी भल पाइबा होची प्रकृति प्रति भल पाइबा. तेबे प्रकृति प्रति भल पाइबा आपणकर आसिला केमती? प्रथमे तो मु सोआ कम्युनिटी रेडियो को धन्यवाद देवी. आज नेचर फॉर लव डाकी कथा. तो मुझे छोट थी से जो नेहरू बंगला जाए जोटा कि आमर महानदी डेल्टा पॉइंट, तो सेठी आपण मुझे जाऊली सेठी महानदी दी साइड रे आमे किसी गछ देखा पाऊँ जोटा कि आम छोट बेले जान नी से कि गछ, तो तार बेनिफिट कौन. जो आम धीरे धीरे बड़ हेलु बही पढ़ी गोटे हेन्ताल वन गोटे आमको नदी कूल देखा मिले, तो कौ जगार देखा मिले आम से जापार नु. धीरे धीरे आम लर्निंग कलापर आम जानलु जे महानदी कूल जो गछ अच्छी जोटा कि डेल्टा पॉइंट रे, तो ताकू कहती मैंग्रोव्स फॉरेस्ट जोटा कि हेन्ताल वन कहुए. तो तार इम्पोर्टेंस कौन, तो सेठी गलापर मुझे जाना पाइली जो महानदी आसिकी समुद्र मिशुची, समुद्रर पानी जोटा कि सहर आड़ को पशुची जो नदी देकी सी गछ गुड़ी को प्रोटेक्ट करुच्ची, कोस्टाल रिजन रक्षा करुच्ची. आउ जो मेराइन जो आमर मेराइन लाइफ माने अच्छी सेठी से जगह जो बसवास करुँच माइग्रेटरी बर्ड बसवास कर गचरे बहुत सुंदर लगला देखिए जे यही गछ गुड़िक यही कूलर अच्छा बोली आम आज रक्षा पाऊँ. विभिन्न साइक्लोन हो कि विभिन्न फ्लड हो सी आम रक्षा पाऊँ. मुझे एक जगार आई जोटि कि आप प्रति वर्ष कौन ना कौन साइक्लोन हिट हो कोस्टाल एरिया. तो जो कम्युनिटी छोटे छोटे फिशरी कम्युनिटी अच्छा से भी से मैंग्रोव्स फॉरेस्ट ऊपर बहुत डिपेंडेबल अच्छा. तो धीरे धीरे आम जो से जगह को गलु, तो धीरे धीरे नेचर प्रति मोर टी भल पाइबा बढ़ला. तो से गछ विषय जाना इच्छा है जे गछ गुड़िक कौन, ये गछर पत्र कौन पाई एमती, ये गछर पत्र कौन पाई एमती, ये गछ केबे सुखिला होनी, सब ग्रीन रोचे एवरग्रीन रोचे, यार कौन पाई कारण. तो धीरे धीरे मुझे जाना पाइली. तो सबू सांगसाथी आम जो गलु, तो गोटे नेचर प्रति जो भल पाइबा सब आसिले जो हुए, तो सेटा धीरे धीरे बढ़ी चलला. आपण माने सब सांगसाथी मिसिकी जाय कि कोन कोन सब करंती से हेन्ताळ बण? देखो आम जो ग्रुप ऑफ आम यूथ माने जाऊँ सेठी की प्रथमे मैंग्रोव्स फॉरेस्ट जो तार डिफरेंट काइंड ऑफ ट्री अच्छी, तार रूट रो स्ट्रक्चर कौन, सबू गछर रूट माटी तले थाए किंतु ये गछर रूट माटी ऊपर किछि अछि आ माटी रो भीतर किछि अछि. तो ये कौन पाई ये गछर ना कौन काहे कि रही था. देखो तो आपण देखिए राई गोटे गछ अच्छी जोटा कि इंग्लिश रो बोटानिकल नेम राइजोफोरा. तो तार जो रूट गुरा माटी तले जो पशि थाए तार ऊपर को जिते गछर हाइट थाए तार 7 टाइम्स पाखापाखि तो माटी तले थाए. तो सेई माटी तले ता रूट थिबारु जो सॉइल इरोजन हबारु हमको से गछ प्रोटेक्ट करूची. आउ सेई रूट रे आपण देखिबे माछ कंकड़ा सेमानकर ब्रीडिंग ग्राउंड सेठी बनाती. आपण देखिए जो भीतर कनिका जीवे सेठी से जो गछ गुड़िक रूट रे कुंभीर मैंने अंडा दियंती आ सेठू से धीरे धीरे तांकर वंश स्टार्ट हुए. से गछर यही एक प्राकृतिक उपाय
ଭଗବାନଙ୍କର ଦାନ ଯେଉଁଟାକି ଆମକୁ ପ୍ରୋଟେକ୍ଟ କରୁଛି। ତ ସେମାନେ ସବୁ ସେଇଠି ହିଁ ବଂଶ ବୃଦ୍ଧି କରନ୍ତି। ରୁଟ୍ ତଳେ ତାର ହୁଏ, ଯେଉଁଠି କେତେବେଳେ ପାଣି ହାଇ ଟାଇଡ୍ ଆସେ କି ଲୋ ଟାଇଡ୍, ତ ଗଛର ରୁଟ୍ କେତେବେଳେ ପାଣିରେ ବୁଡ଼ିକି ରହେ, କେତେବେଳେ ଶୁଖିଲା ହେଇଯାଏ, ତ ତାରି ଭିତରେ ହିଁ ସେମାନେ ବଂଶ ବୃଦ୍ଧି କରନ୍ତି। ଆମେ ଯେମିତି ଜାଣିଛନ୍ତି ଯେ ହେନ୍ତାଳ ବଣ ଆମକୁ ସାହାଯ୍ୟ କରେ, ଖାସ କରି ସୁନାମି ହେଲା କିମ୍ବା କୌଣସି ପ୍ରାକୃତିକ ବିପର୍ଯ୍ୟୟରୁ ସେ ଆମକୁ ସୁରକ୍ଷା କରେ। କେମିତି ସୁରକ୍ଷା କରେ? ଆପଣ ଦେଖିବେ ରିସେଣ୍ଟ ଆମର ଦାନା ସାଇକ୍ଲୋନ୍ ଆସିଥିଲା, କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ା ଆଉ ରେ ହିଟ୍ ହେଇଥିଲା, ଯେଉଁଠିକି ଆପଣ ନ୍ୟୁଜ୍ରେ ସବୁଆଡ଼େ ଶୁଣିଥିବେ ଯେ ମ୍ୟାଙ୍ଗ୍ରୋଭ୍ ଫରେଷ୍ଟ ପାଇଁ ଆଜି ସାଇକ୍ଲୋନ୍ର ବେଗ, ପବନର ବେଗ କମିଗଲା, ଆଉ ଯେଉଁ ଆସୁଥିଲା ପାଣି, ସମୁଦ୍ର ପାଣି, ତା'ର ସ୍ପିଡ଼ଟା ବ୍ରେକ୍ ହେଇଗଲା। ଆପଣ କୋଷ୍ଟାଲ ଏରିଆ ପୁରା ଦେଖନ୍ତୁ, ଇଣ୍ଡିଆର ଯେତିକି ସାରା କୋଷ୍ଟାଲ ଏରିଆ ଅଛି ଇଷ୍ଟ ସାଇଡ଼୍ରେ, ଆପଣ କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ା କଥା, ଜଗତସିଂହପୁର ହେଉ କି ପୁରୀ ହେଉ କି ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ଷ୍ଟେଟ୍ରେ କଥା ଦେଖିବେ, ଯେତେବେଳେ ପାଣି ଆଉ ପବନ ଆସିବ ତ ସିଏ ମୁହାଣ ଦେଇକି ହିଁ ଭିତରକୁ ପଶିବ, ଆଉ ଯେତେବେଳେ ସେ ଜାଗାରେ ଏଇ ଗଛ ଗୁଡ଼ିକ ଥିବ ତ ପାଣିର ସ୍ପିଡ଼ଟାକୁ ଇଏ କମେଇବ, ଆଉ ପବନର ବେଗ ତ ସିଏ ହିଁ କମେଇବ। ଯେତେବେଳେ ଆମେ କୋଷ୍ଟାଲରେ ସେ ଜାଗାକୁ ପୁରା ରହିବନି ତ ଧୀରେ ଧୀରେ ସେଇଟା ପବନ ଆଉ ପାଣି ଭିତରକୁ ପଶିବ। ଏଇସବୁ ଜିନିଷ ପାଇଁ ଯେମିତି ଆପଣମାନେ କାମ କରୁଛନ୍ତି, ସେମିତି ଆମର ଯେଉଁମାନେ ରହୁଛନ୍ତି ଲୋକ, ସେ ପାଖାପାଖି ଲୋକ, ସେମାନେ କେତେ ଦୂର ଏଥିପ୍ରତି ସତର୍କ ହେବା ଦରକାର? ଦେଖନ୍ତୁ, କମ୍ୟୁନିଟି ମାନେ ଯେଉଁ ନଦୀ କୂଳରେ ଅଛନ୍ତି କି ସେଇ ଗଛ ପାଖାପାଖି ରହୁଛନ୍ତି, ତ ସେମାନେ ପ୍ରଥମ ଦାୟିତ୍ୱ ତାଙ୍କର ହେଉଛି ସେ ଗଛ ଗୁଡ଼ିକୁ କେମିତି କଟା ନ ହେବ, ଆଉ ତା'ର ଡିଗ୍ରେଡେସନ୍କୁ ଅଟକାଇବା ଦାୟିତ୍ୱ ତାଙ୍କର ରହିବ ମେନ୍। କାରଣ ସେଇ ଗଛ ଉପରେ ସେମାନେ ନିର୍ଭର। କ'ଣ ପାଇଁ ନା ଯେଉଁ ଲୋକ କିଛି ଥିବେ ସେମାନେ ନିହାତି ସେ ନଦୀରୁ ମାଛ ଧରି ଖାଉଥିବେ, ଆଉ ସେଇ ଛୋଟ ଛୋଟ ଯେଉଁ କମ୍ୟୁନିଟିର ଫିସରମ୍ୟାନ୍ ଅଛନ୍ତି ସେ ମାଇକ୍ରୋ ଲେବୁଲରେ, ତ ତାଙ୍କର ଗୋଟେ ସେଇ ପ୍ରତିଦିନର ଭୂମିକା ସେମାନେ ମାଛ ଧରିକି ହିଁ ଖାଇବେ। ତ ତାକୁ ତ ଯଦି ଆପଣ ଗଛକୁ ପ୍ରୋଟେକ୍ଟ କରିବେ ତ ଗଛ ହିଁ ଆପଣଙ୍କୁ କ'ଣ ଦେବ, ସେଇ ଫିସିଂର ଆକ୍ଟିଭିଟିଟାକୁ ବଢ଼େଇବ ଆହୁରି। ଯେତେବେଳେ ସେଇ ଆପଣଙ୍କର ରୁଟ୍ ତଳେ ଅଧିକ ମାଛମାନେ ଅଣ୍ଡା ଦେବେ, ତା'ର ବଂଶ ବୃଦ୍ଧି ହେବ, ତ ସେଇ କମ୍ୟୁନିଟି ମାନେ ହିଁ ତା'ର ଲାଭ ଉଠାଇ ପାରିବେ। ତ ସେମାନେ ଡାଇରେକ୍ଟ ହେଉ କି ଇନଡାଇରେକ୍ଟ ହେଉ ସେ ଫରେଷ୍ଟ ଉପରେ ହିଁ ନିର୍ଭର। ଆଉ ଆପଣ ଦେଖିବେ ଯେତେବେଳେ ମାଇଗ୍ରେଟରୀ ବାର୍ଡ଼ ଆସୁଛି, ସେମାନେ ସେଇଠି ଗଛ ଉପରେ ରହୁଛନ୍ତି, ସେମାନେ ଅଣ୍ଡା ଦେଉଛନ୍ତି, ପକ୍ଷୀମାନେ ଆସୁଛନ୍ତି ସେଠି। କ'ଣ ଧୀରେ ଧୀରେ ଇକୋ ଟୁରିଜିମ୍ ମାନେ ଦେଖିବା, ଯେଉଁ ଆମର ଟୁରିଜିମ୍ ମାନେ ଆସିବେ ଦେଖିବା ପାଇଁ ସେ ପକ୍ଷୀ କି ପକ୍ଷୀ ଅଛି, ମ୍ୟାଙ୍ଗ୍ରୋଭ୍ ଗଛ କ'ଣ ଅଛି, ତ ଇନଡାଇରେକ୍ଟଲି କିଛି ଜବ୍ କ୍ରିଏସନ୍ ସେଇଠି ହେଇପାରିବ କମ୍ୟୁନିଟି ଲେବୁଲରେ। ତ ସେମାନେ ବି କିଛି 2 ପଇସା ଇନକମ୍ କରିପାରିବେ ସେ ଟୁରିଜିମ୍ରୁ। ତ ତାଙ୍କର ଏଇଟା ପୁରା ଦେଖିବାକୁ ଗଲେ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ହିଁ ତାଙ୍କର ଇନକମ୍ ବେନିଫିଟ୍ ରହୁଛି ସେଇଠୁ। ନିହାତି ସବୁ ପ୍ରକାର ଲାଭ ରହୁଛି। ତାପରେ ସେମାନେ ଯଦି ନିଜେ ସୁରକ୍ଷା କରୁଛନ୍ତି ତାହେଲେ ନିଜେ ବି ସୁରକ୍ଷିତ ରହିବେ, ଯେଉଁ କଥାଟା ଆପଣ କହିଲେ। ତ ଏବେ ଟିକେ ଆପଣଙ୍କ ପିଲାଦିନକୁ ଯିବା। ଆପଣଙ୍କର ପିଲାଦିନରେ ଆପଣ କେମିତି ଥିଲେ? ମାନେ ଏହି ଗଛ, ମାନେ ଏବେ ତ ହେନ୍ତାଳ ବଣକୁ ଆପଣ ସୁରକ୍ଷା ଦେଉଛନ୍ତି କିମ୍ବା ସେସବୁ ଲଗାଇବା ପାଇଁ ଆପଣ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସଜାଗ କରୁଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଯେତେବେଳେ ଛୁଆଦିନେ ଥିଲେ କ'ଣ ଛୋଟବେଳେ ବି ଏଇସବୁ ଜିନିଷ କରିବା ପାଇଁ ଭଲ ପାଉଥିଲେ କି ନାହିଁ? ମୁଁ ଗଛ ଟିକେ ଲଗେଇବି, ସାଙ୍ଗସାଥିମାନେ ଯଦି ଗଛ ଟିକେ ଏମିତି ଉପାଡ଼ି ଦେଉଥିଲେ କି କ'ଣ କରୁଥିଲେ ତାଙ୍କୁ ମନା କରୁଥିଲେ କି? ଦେଖନ୍ତୁ, ମୁଁ ଆଗରୁ ବି କହିଲି ମୁଁ କୋଷ୍ଟାଲ ଏରିଆରୁ ଆସିଛି। ତ ଯେତେବେଳେ 99 ସାଇକ୍ଲୋନ୍ ଆସିଥିଲା, ଯେତେବେଳେ ଏରସମା ପାରାଦୀପରେ ହିଟ୍ କରିଥିଲା, ମୁଁ ନିଜ ଆଖିରେ ଦେଖିଛି ଯେ ଆମେ ଯେଉଁଠି ରହୁଥିଲୁ, ମୋ ଫ୍ୟାମିଲି ଯେଉଁଠି ରହୁଥିଲା ପାରାଦୀପ ସି ବିଚ୍ କୂଳ ପାଖରେ, ବହୁତ ସାରା ଡେଡ୍ ବଡ଼ି ଆସିକି ଏରସମା ସାଇଡ଼୍ରୁ ହଉ କି ପାରାଦୀପରେ ସେଠି ଆସି ପୋଡ଼ା ହେଉଥିଲା। ଓଡ୍ରାଫ୍ ଟିମ୍ ଆନ୍ଧ୍ରରୁ ଆସିକି, ଯେଉଁଟା ତାଙ୍କର ଡିଜାଷ୍ଟର ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ଟିମ୍, ସେମାନେ ଆସିକି ଏଠି ଯେଉଁ ଡେଡ୍ ବଡ଼ି ଥିଲା ସେମାନେ ନିଆଁ ଲଗାଉଥିଲେ। ତ ସେଠୁ ଧୀରେ ଧୀରେ ଯେତେବେଳେ ବଡ଼ ହେଲୁ, ସବୁବେଳେ ସାଇକ୍ଲୋନ୍ ଦେଖିଲୁ, ସୂଚନା ବି ପାଇଲୁ ଯେ କ'ଣ ପାଇଁ ଏ ହେଉଛି। ଛୋଟବେଳେ ମୁଁ ବି ମୋ ବାପା ପାରାଦୀପ ଗୋଟେ ସର୍ଭିସ୍ କରନ୍ତି, ଆମର ନିଜର ଗୋଟେ ବାରି ବି ଅଛି ଯେଉଁଠି ସେମାନେ ବାପା ଆମର ପନିପରିବା ଚାଷ କରନ୍ତି। ତ ସେଠି ବି ମୁଁ ତାଙ୍କ ସହିତ ହେଲ୍ପ କରେ, ଯେ ପାଣି ଦେବାର ହେଉ। ତ ଧୀରେ ଧୀରେ ନିଜର ସ୍କିଲ୍ ସେଠି ଲଗାଏ ଯେ କ'ଣ କେମିତି ମଞ୍ଜି ପୋଦା ହେଉଛି ଜାଣିବାକୁ ମୁଁ ପାଏ। ଧୀରେ ଧୀରେ ଏବେ ବି ଆମର ଚାଷ ବାପା କରୁଛନ୍ତି, ତାଙ୍କ ସହିତ ବି ମୁଁ କୌଣସି ଜାଗାରେ ହେଲ୍ପ କରୁଛି। ତ ଧୀରେ ଧୀରେ ମୋର ମାଟି ଆଉ ଗଛ ପ୍ରତି ଭଲ ପାଇବା ବଢ଼ିଲା। ସେଇଠୁ ହିଁ ଭଲ ପାଇବା ଆସିଲା କି ନାହିଁ, ମୁଁ ବି କିଛି ନା କିଛି ଆଗକୁ ଯାଇକି ପ୍ରକୃତି ସହିତ ଯେମିତି ହେଲେ ଜଡ଼ିତ ରହିବି। ମାନେ ଘରେ ଛୋଟ ବଗିଚାଟି ହେଉ କିମ୍ବା ବଡ଼ ହେନ୍ତାଳ ବଣଟି ହେଉ। ତେବେ ଆପଣ ହେଉଛନ୍ତି ଜଣେ LIC ଅଫିସର, ତ
ନିଜର ଏତେ କାର୍ଯ୍ୟ ବ୍ୟସ୍ତତା ଭିତରୁ କେମିତି ସମୟ ବାହାର କରନ୍ତି ଏଇଥିପାଇଁ? ସପ୍ତାହରେ 7 ଦିନ ତ ଟାଇମ୍ ମୁଁ ସାଟର୍ଡେ ସଣ୍ଡେ टीम आउ निज जो अच्छी फैमिली प्रति टिके टाइम दिए सैटरडे आम टीम सहित किसी समस्त कॉल करी जे आस कमटा आज करवा कि जगह प्लांटेशन कर कि आज फील्ड मूवमेंट ये जगह अच्छी स्पेस कि कम्युनिटी मानक नहीं प्रोग्राम करहब कमती कम लगे हम तो से दिन मु टाइम दिए बाकी दिन मु निजर वर्किंग लाइफ रे रहे ता सहित जेहेतु मु गोटे लाइफ रे अच्छी फील्ड जॉब टिके मोर अधिक तो फील्ड रे मु जो एरिया कभ बुले तो से एरिया रे किछि मते जिनस भी देखा मिले जो को जगार रोच कम सहित भी ए कम किछि मते मिल जाए पॉइंट जे को जगार ये गछ लगे हम कम्युनिटी मान सहित जो लोक मान सहित कथा हुए जिते जाए तो तांकटू भी किसी मु डाटा कलेक्ट करे जे कौन जगह थिला आगुर एबे कौन अच्छे ट्रेडिशनल तांकर स्किल कौन थिला तो ता ऊपर धीरे धीरे मोर इंटरेस्ट बढ़ला एबे भी चलची सेमती। बहुत खुशीर कथा कि आपण जेहेतु LIC रो फील्ड ऑफिसर भाव में आपण काम करछंती तो फील्ड को जाउछन ता सहित हेंताळ बण सहित भी आपण जड़ित ही रहउछंती संप्रदाय रो लोक मानक सहित मिसिकी जानुछंती जे हमकु कोठी को गछ लगेबा निहाती जरूरी केते प्रकार रो गछ थाए हमर हम हमर इंडिया रे पाखापाखि 87 रो वेराइटी रो ट्री अछि जोटी कि आमर ओडिशा रो भितर कनिका रे सबुठ अधिक भेराइटी आपन देखा पाइबे जो मु जो मैंग्रोव्स रे जो जगह रू आसुचे हम पाखापाखि 67 प्लस पाखापाखि आम भेराइटर पाउछु तो जमती कि राई अच्छी बनी अच्छी सिंधुगा अच्छी लोकल नेम सब ये गछर आउ आपणकर हरकंच जोरा किछि मैंग्रोव एसोसिएट अच्छी जोटी कि आप इंडिकेटर जे मैंग्रोव्स ये जगह ग्रो करिवो जमती कि नालिया आपण नालिया जो जगह जो नदी कूल से जगह जापर जे यू किसी मैंग्रोव स्पीसीज बढ़ी पार सबू ना भी किसी स्पीसीज बढ़ी पार जमती कि सिंधुका आउ राई आउ आमर बनी आउ आपणकर हरकंच एमती डिफरेंट अच्छी किसी मेडिसिन भी ट्री भी अच्छी मेडिसिनल प्लांट जो ट्रेडिशनली मेडिसिन भाव यूज करुले आगुरी लोक मैंने से गछ भी सेठी मुहाण मुहर हो कि एस्चुरी मुहर जो अच्छी से जगह हो पार स्पेसिफिक जगह पे स्पेसिफिक गछ अछि। हाँ आपण स्पेशली को गछ ऊपर काम करंती? आमे एबे राई गछ लगाउछु आउ सिंधुका आउ बंदरी ये तीनोटी गछ आमे सेठी लगाउछु ता सहित आउ 4-5टी गछ भेराइटर आमे आनिछु बट सेमानकु आमे किछि स्पेसिफिक जगह लगै सेठी ग्रो करूची नाही सेटा आगे ऑब्जर्वेशन देखुछु। हां तो ऑब्जर्वेशन पर आमे सेठी किछि मैसिव स्केल रे लगेबो। को एरिया अपन कवर करूछन? वर्तमान तो आमे पारादीप रो जो अछि नुआगड़ पंचायत से सेपट एरिया रे आमे वर्तमान कवर करूछु जोटा कि पारादीप रे भी किछि आमे लगैथिलु जेहेतु सेपट धीरे धीरे पॉल्यूशन आउ डिफॉरेस्टेशन होउची तो आमे किछि स्मॉल आकार लगैथिलु तो सेटा भी ग्रो करूची आउ हमर जेहेतु पारादीप गोटे इंडस्ट्रियल बेल्ट सेठी मैंग्रोव फॉरेस्ट निहाती रहिबा दरकार आउ सेठी कम्युनिटी माने केमती ताको प्रोटेक्ट करिवे कंजर्व करिवे से भी माने आगे आसीबा दरकार निहाती। आपण जते बेले जानती गछ लगेया पई आपणकर क्लब माने यूथ क्लब सहित जते मिसिके जानती ने आज आमे ए एरियाटा आमे कवर करिवो गछ लगेबो सेठी से पाखर जते भी कम्युनिटी रो लोक रही थांदी से माने कोन आसी आपण सहाय्य करंती? निश्चय मु निजर ओन एक्सपीरियंस जते आमे लगाउथलो दि जणा पाखापाखि से 65 प्लस दि जण वयस्क लोक माछ धरुथिले तो से माने आमको कहले ये गछटी सिंधुका ये गछटी राई गछ तेमे एठी कम पई लगोछ तो आम कहलु तो आम एठी चारा पकईचु ये जगह कूल लगा हबो आउ आरे दियो मते भी किछि मु लगे दिए मु भी मोर थाउ गोटे तुम सहित सहयोग खुशी लास्ट को आसला हो आशीर्वाद भगवान तुम मंगल करम से आम दरकार जो गोटे वयस्क लोक आम एति पाइबा निश्चय आमको ब्लेसिंग आकार से आमको मिलता निहाती गोटे बहुत बड़ कथा कहीं जिते गोटे भल कम करने चाहती सांगरे 2 जण थिले आहुरी खुशी लगे कि नहीं हाँ आमर यही कम
आम सहित लोक मैंने अच्छा केबे एमती किसी होती जो आप आरंभ करते सब जिनस तो से समय केबे किसी असुविधार सम्मुखीन होती कि नहीं लोक मैंने आपन को मना करते आपन को बहुत समय लगी से बुझापी कि नहीं यहाँ आपण निहाती जरूरी सेमती किसी सम्मुखीन आप असुविधा तो है जो आम सीड कलेक्ट करूँ गोटे जगह मुझे फेस कली आम जो जंगल पशिक से किसी कम्युनिटर लोक मैंने गछ को काटिक नौले आम ये मना कलु ये तुम काटिक कहीं नौ ना आम काटिक नहींनु आम यहाँ भंगाई पड़ा नहीं तो तापर आउ किसी लोक आसी कहले तुम्हें भितर कौन पश साप आसो तुम ये आ भितर पसन ये कर तो आमको से बुझेलु जे गछ सीड आम कलेक्ट कौन करम सुरक्षित भाव जाऊँ आउ सीडटा यही गछटा तार सीड यही प्रकार यहाँ एमती लगे बेनिफिट कौन तो भी सीटा हम बुझाऊलु तापर से माने बुझिला परे आम सहित सामिल होते सहयोग कर सीड कलेक्शन केमती करंती सीड कलेक्शन आम जो आमर ग्रुप अच्छी लास्ट आमर अगस्ट पर ठारू आमको सीड मिलिया स्टार्ट हो जाए आउ एमती भी गछ अच्छे राई गछ तार सीड एप्रिल मंथ रे तो सीड गुरा आमको भी मिले तो वर्ष को 2 थर भी एमती अच्छी गछ 2 थर सीड दियंती तो पाखापी 30 सेमी लंबा लंबा सीड होता है किसी गचर पोटल टाइप देखापी सीड हो कि आंब छोट फल टाइप जोटा कि आंब सेप थी तो ताकू ही आम कलेक्ट करिकी चारा बन था आनिकी सुखेकी ना सुखा हो जाए ना डायरेक्ट कंचा आसिकी ऊपर गोटे कैप टाइप थाए से कैप को बाहर करिकी आम छोट पॉलीमर जरी माटी पुरेकी लगे था धीरे से ऊपर पखरू तो तार लीफ बाहर स्टार्ट हुए लीफ बाहर स्टार्ट है आपन ताको जानिबो व्यवहार हाँ करिवे ताको पाखापाखि 6 मास लागे गोटे सीड टाको गछ हबारे तो तापर आमे ताको नेकी माटी रे पोछि थाउ माने 6 मास आपन को प्रथमे निजी घरे ताको बड़ करिया को पड़िबो जोटी आमे नर्सरी ग्राउंड जोटी कि लुणी पानी आ मीठा पानी आसुथिबो तो से जगह आमे ग्राउंड टा बनेबो तो सेठी नर्सरी बनाला तो जरी रे माटी पसई गोटे पैक है कि थुआला मनकर 100-200 ता भितर सीड लंबा लंबा सीड छुई टाइप रो देखिया पे तो सेटा से माटी भितर पसिबो जेतले हाई टाइड आसीबो समुद्र ज्वार तो सी भितर पानी पसिबो तो ताकू लुणी पानी मिलला जे लो टाइड हो पानी सुखेला तो धीरे सुखा रहिला आ जेतले मीठा पानी आसीबो से भी मीठा पानी पेला तो उभय मीठा और लुणी पानी से गछटा बढ़े तो बढ़िला पर आमे ताकू लगाऊ आमे बहुत ऋतु परिवर्तन ये देखा पाँच आमर उपकूलवर्ती अंचल ये जो आमर हेन्ताल बण केते दूर साहाय्य करिवो ऋतु परिवर्तन हो किंबा कोनोसी अन्य विपर्यय हो ताकू रोकिबारे केते साहाय्य करिवो जेमती जलवायु परिवर्तन रहला केते साहाय्य करे देखंतु आमे तळे कथा उठुची क्लाइमेट चेंज जे समुद्रर पानीर उच्चता समुद्र पानीर लेवल बढ़ी बढ़ी चलछि आ धीरे धीरे ग्लासियर तरळुची तो सही समुद्र पानी ही पशिबो को पुटू ना जोटी जनबसती आड़क जो पटे मुहाण अच्छी भितर नदी दे पशिबो यदि यही गछ गुड़िक से जगार थे से पानी को ये प्रोटेक्ट करेंगे आउ ये मैंग्रोव्स फॉरेस्ट ओशन रो पीएच लेवल को इक्वाल रखिबो जोटी कि तार लुणीर मात्रा को जो परिमाण रहा कथा सेटा से रखिबो और सहित जो कार्बन डाइऑक्साइड अच्छी आम एनवायरनमेंट रे सेटा को सी ऑब्जर्व करिवो तो ये गछर मुख्य भूमिका रोची ता सहित ए गछ गुड़िक जमती कहते सॉइल इरोजन रखिबो सॉइल इरोजन निहाती गोटे आम देखिए आप नदी कूल धीरे धीरे सॉइल इरोजन हबार लगी जोटा कि ये गछ गुड़िक थिले सॉइल इरोजन हेनी से माटी को जाबुड़ी धरी रखिबो कहीं आपन कहते तार किछि अमाउंट रो चेर तळुक रुहे आ किछि अमाउंट ऊपर को जेत रुहे तो कोटना कोटी से माटी को जाबुड़ी रखे सर एते सुंदर कथा कहते तो एठी मु पचारे को चाहिबी कि माने जेमती आपन कहले जे समस्ते एथि प्रति सजग हेबा जरूरी एबे नुआ पीढ़ी पर पीढ़ी आसुचंदी तो सबु जनरेशन रे जो छोटो पिला माने हमर रहउचंदी से माने केमती सजग हे परिबे एथि प्रति देखंतु छोटो पिला जो माने अछंती स्कूल रे ही ताकर अधिक टाइम बेते आमे जे स्कूल रे से माने एनवायरनमेंट ऊपर पाठ पढुचंती से माने सेटू लर्निंग नउचंती ता सहित से माने जेहेतु टे क्यूरियोसिटी थानी तांको जानिबार टिके इच्छा अधिक थाए आ क्रिएटिविटी तांको पाखे अधिक थाए से दिगरे से माने एनवायरनमेंट पई किछि क्रिएटिविटी बाहर करूचंती आउ तांको से भला अपॉर्चुनिटी मिलुची कोनोसी पॉलिसी मेकिंग रे पार्ट होवा पई हो
कि एनवायरनमेंटर एई जगार आमर क्षति होची आ पई कोन करि हबो सेमान को यदि इन्वॉल्व करा जाए तो आमको धीरे धीरे तांकठु भी बहुत भल रिजल्ट मिलिबो। आउ जो आमर चलची डिग्रेडेशन जो आम चलचे एनवायरनमेंट साइकिल जो डिग्रेडेशन होची ताको ब्रेक करियारे एई चिल्ड्रन माने ही जो स्कूल पिला हुंदो तांको ही सेई माने ही ब्रेक करि परिबे। तो सेमाने जो हाँ सेमाने जदि ब्रेक कर दउचंती से जगह तो सेमाने नुआ स्टार्ट करिवे गोटे नुआ जनरेशन तांको पाखरु स्टार्ट हबो एनवायरनमेंट पई सेमाने काम करिवे। तो आमे तांको भीतर अवेयरनेस स्प्रेड केमिति हबो आउ पॉलिसी मेकिंग रे पार्ट केमिति हेबे ए सब ऊपर पिला मान को इन्वॉल्व निहादी करिया दरकार। कथारे हमर अछि आजिर शिशु कालीर नागरिक तेन करी शिशु मान को जदि आमे तांकर सेही अवस्था रु आमे सिखेबा कि नै जिंस हम पई केते जरूरी ताले आगु को जाके सबने निहाती एथि प्रति आगु को बढ़िबे एवं जानिबे जे नै हम पई केते जरूरी से माने भी सेति कि अन्य मान को सिखेबे जे नाही आपण माने मध्य एंती करंतु। तो ये जो जिनसटा आपन कहते जे तार मंजी कंजर्वेशन तापाई आम केमती लोक मान सजग करें कि नहीं आपण मैंने घरे घरे मंजी टिके संग्रह कर रखु पर जोटा आमर कम आसो। आपण मैंग्रोव सीड डिफरेंट गोटे कथा आउ आपण नॉर्मल कौन सी गछर मैंगो हो कि अदर गछर करंज ताको से मंजर डिफरेंट आपण जदि मैंग्रोव सीड कलेक्ट करूचंती प्रथम आइडेंटिफाई करिया पड़ो एटा को गछर मंजी एटा कोठी मिलिबो तो ताको कलेक्ट करिकि खाली रखी देले हबनी से सुखी गले सुखी जीवो ए सुखिला अवस्था न ताको से कंचा अवस्था रे हमको नर्सरी ग्राउंड कटे करिकि ता भितरे रखिबार अछि आ ताकू कंजर्व करिकि ताकू बड़ करिबार अछि। आउ जदि अलगा धरनियंत मैंगो करंज अछि चाखुंडा गछ अछि सेमानकर मंजी को आपण संग्रह करूचंती ताकू भी आपण सुखेकी गछ लगे परिबे। तो आमे जेमिति हेले भी ताकू आमे जदि संग्रह करूचंती तो ताकू हमको लगेबा को ही पड़िबो नहले हम सेटा आगु को रहिबोनी काहे सुखी गले नष्ट होई जिवो। तो सर आम एत सुंदर एत सारा सब कथा हो गले तो मोर ये गोटे प्रश्न रहीतो आम वैलेंटाइन वीक स्पेशल ये जोड़ी होती आपण मतरे प्रेम माने कौन आपण क्या भल पाइबे बोली भावती? देखो प्रेम माने आपण जहाँ सहित अधिक समय बिताती जहाँ सहित अधिक समय आपण शेयर करती जमती कि मु निजर कहूँ मनर भावना जे आम प्रकृति सहित ओसेन सहित हो कि मैंग्रोव सहित हो जो अधिक समय बिताऊँ तो तार बेनिफिट आम कि पाऊँ बेनिफिट मीन्स आम जो फ्री रे ऑक्सीजन पाऊँ आम कहूँ फ्री आम ग्रीन ग्रीन सब जगह देखा आप गोटे फॉरेस्ट जंगल भितर बुलिक आसतु आप बाहर देखिए आप आखि क्लीयर देखा जब ठीक से न देखा तो आप से अनुभव करें मोर ये गछर मोपाई केते जरूरी तो यहाँ रहा आम केते जरूरी मोपाई भी केते जरूरी से भावे निश्चय आप धीरे धीरे आप भल पाया प्रति बढ़ो। आमर एत श्रोता आपण को जो माने सुनुचंती दर्शक बंधु जो माने देखुचंती सेमानक पई लास्ट आपनकर मेसेज कोन रहिबो हेंताळ बण को नै कि ए सब प्रकृति को नै कि मु तो समस्त श्रोता दर्शक मान को कहबी जे प्रतिदिन आपण किछ ना किछ एवरी एक्टिविटी करंतु प्रति स्मॉल स्टेप काउंट हो हमर आ प्रति लोकल एरिया रू एटा स्टार्ट हवा दरकार मूवमेंट जोटी कि ग्लोबल जाके जीवा दरकार से आपणकर कथा हो आपणकर भावना हो आपण काम हो तो आपण प्रतिदिन किछि किछि आपण निजर सराउंडिंग रे सांग साथी हुंतु कि आपणकर फैमिली भितर हो केमती प्लास्टिक को रिड्यूस कमेबे केमती कार्बन फुटप्रिंट को आपण कमेबे केमती गोटे हेंताळ वन को जदि समय पाउछन आपणकर कोनोसी कम्युनिटी एरिया रे जदि कोनोसी ग्रुप काम करछन ता से एरिया रे तांको सहित सहभागिता करंतु तांको सहित जांतु आपण गछ चिन्हंतु तो एटा मो निहाती कहबी जे आपण से एरिया को जाई से पिनक सहित आगु आसंतु तांको सहित जाई कि मिसिला हमें निहाती बहुत किछि जानिबा एंड आमे मध्य सब जिनस को कंजर्व कर रखि परिबा। बहुत बहुत धन्यवाद सर आम सहित जोड़ी हेले आम श्रोता मानक पे आम दर्शक मानक पे एते सुंदर सुंदर कथा सब नहीं आसले बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू फ्रेंड्स निजर भल पाइबा को नहीं आज आम सहित अतिथि भाव में जोड़ी होते मिस्टर विश्वजीत सामल डेवलपमेंट ऑफिसर एट LIC इंडिया जी की पारादीप रे कार्यरत से जड़े वॉलंटियर एवं जड़े प्रकृति प्रेमी प्रकृति प्रति थिबा निजर भल पाइबा को नहीं से आज आम सहित जोड़ी होते एवं आपण मानक पाखरे बहुत सुंदर सुंदर कथा सब मध्य पहुंचाई बोली मु आशा करछि। तेबे आज तो समय डाकरा देले मते कार्यक्रम को एटी शेष करने को पड़िबो एवं अतिथि को विदाय देवा को पड़िबो। तेबे मते विदाय दियंतु एवं सुनुथांतु 90.4 सोआ रेडियो।
ଆପଣ ଶୁଣୁଛନ୍ତି 90.4 SOA Radio।